हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ग्रेजुएट टेक्नीशियन। आज मैं आप लोगों के सामने सैमसंग की टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन इसका मैं फाइब्रेट प्रॉब्लम लेके आया हूँ। आप लोग वीडियो को एंड तक देखना और चैनल पर नया आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मेरे वीडियो देखने के लिए।